सर्दियों का मौसम चालू हो गया है और बुखार आना, खांसी होना ये तो चलता ही रहता है। अगर हम पहली बारिश में भीग गए तो तबीयत तो खराब हो ही जाती है, फिर कुछ खाने का मन ही नहीं करता। तो ऐसे में बनाओ। देखो, तो सबसे पहले हम 1 कटोरी चावल लेंगे और आधी कटोरी दाल, कौन सी भी, मूंग दाल, ग्रीन दाल, जो भी अच्छी लगे वो। फिर दोनों मिक्स करके धोएंगे। फिर एक कढ़ाई लेंगे, उसमें ऑयल डालेंगे, जीरा, मोहरी, 2-3 लहसुन करिया, हरी मिर्ची, कड़ी पत्ता, टमाटर डाल के मिक्स करेंगे। फिर हल्दी और नमक डाल के मिक्स करेंगे। फिर डाल देंगे दाल चावल और मिक्स करेंगे। पानी डाल के पकने देंगे। फिर थोड़ा धनिया डाल के मिक्स करेंगे। 5-10 मिनट कम आंच पर होने देंगे। यह गर्मा गर्म खिचड़ी तैयार है।